जिन लोगों को सर्दी जुखाम नज़ला हो गया है वो लोग इस वीडियो में बताए गए आयुर्वेदिक उपचार से ठीक हो सकते हैं। सर्दी जुखाम नज़ला होने पर लोगों की नाक से तरल पदार्थ बहने लगता है और ये तरल पदार्थ धीमे धीमे बलगम का रूप ले लेता है और कभी नाक बंद हो जाती है तो कभी नाक खुल जाती है। से सिर में दर्द भी रहता है, बदन दर्द भी रहता है और साथ में ही भोजन का स्वाद भी बिगड़ जाता है। भोजन खाते वक्त भोजन में टेस्ट महसूस नहीं होता। सर्दी जुखाम नज़ले से बचने के लिए आयुर्वेदिक उपचार हम आपको बता रहे हैं जो 100% कार्य करते हैं, आपको स्वस्थ बनाने में मदद करेंगे। उपचार नंबर 1, 3 ग्राम अदरक, 5 नग काली मिर्च, 6 ग्राम मिश्री को 150 ग्राम जल में औंटकर उसका 1/4 भाग रह जाने पर उसे छानकर पीने पर किसी व्यक्ति को पिलाया जाए तो उसका जुखाम जड़ से नष्ट हो जाता है। आयुर्वेदिक उपचार नंबर 2, 10 ग्राम गुड़, 40 ग्राम दही और 3 ग्राम काली मिर्च के चूर्ण के साथ मिलाकर 3 दिन तक खाने पर और सुबह सुबह खाने पर जुखाम समाप्त हो जाता है और रोगी निरोगी हो जाता है। नंबर 3, जुखाम की प्रारंभिक अवस्था में एक स्वच्छ माहीन वस्त्र में 10 से 15 ग्राम की मात्रा में अजवाइन को लेकर बांध लें, पोटली बना लें उसकी। फिर पोटली को हथेली पर रगड़कर मल कर सूंघने से जुखाम समाप्त हो जाता है और नाक से अधिक पानी बहने लगता है। इससे जुखाम बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। आयुर्वेदिक उपचार नंबर 4, जब छींकें अधिक आ रही हों तथा नाक से जुखाम में पानी भी अधिक आ रहा हो तो कलौंजी का चूर्ण जैतून के तेल में मिलाकर 3 से 4 बूंदें नाक में टपकाएं अथवा कलौंजी को भूंजकर उसका चूर्ण बनाकर और 1 ग्राम लेकर 1 ग्राम नौशादर मिलाकर तथा 3 ग्राम सौंठ का चूर्ण खूब मिलाकर एक ही स्वच्छ वस्त्र की ढीली पोटली में बांधकर बार बार सूंघते रहने से लाभ होता है। इस वीडियो में सभी बताई गई जड़ी बूटियाँ आपको पानसारी की दुकान से आसानी से मिल जाएंगी। आप वहां जाकर इन सभी के नाम बता सकते हैं और दवा ले सकते हैं और आप इन नुस्खों को आसानी से बना सकते हैं। हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और साथ में बेल आइकन को दबा लें जिससे हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।